अरे जग्गा क्या हुआ तुझको? बद्री जल्दी गेट लगा। अरे जाना। जा। ठीक है। अब क्या हुआ बोल। सर अपने स्कूल में भेड़िया आ गया है। क्या भेड़िया? हाँ सर, वो इंसानों को जिंदा खा रहा है। तो अब क्या करे अपन? सर अपन छुप जाते वरना अपन को भी खा जाएगा वो। हाँ भागो। छुप जाओ जल्दी सर। हाँ जल्दी छुप जाओ। अरे ये क्या हुआ तुझे? अरे कुछ नहीं। बता। ये तो तुझे भेड़िया ने काट लिया है। हाँ सर, मैं रास्ते में आ रहा था ना तो भेड़िया ने मुझे काट लिया, लेकिन जैसे तैसे करके मैं अपनी जान बचा के आ गया। सर मैंने सुना है जिसको भेड़िया काटता है वो भी भेड़िया बन जाता है। अरे पागल है क्या, कुछ भी बोले जा रहा है। पहले फटी पड़ी है मेरी, ऐसा कुछ नहीं होता है। हाँ। अरे इसको क्या हुआ? छुप जाओ जल्दी। आप जानना चाहते हो आगे हमारे साथ क्या हुआ? कमेंट में पार्ट 2 लिखे और चैनल को